एक सूने रास्ते के पास एक विशाल बरगद का पेड़ खड़ा था। लोग उसकी छाया में आराम करते। उसी बरगद पर एक छोटी सी चिड़िया ने अपना घोंसला बनाया था। वो रोज बरगद से बातें करती और अपने सपने सुनाती। एक दिन लकड़हारे पेड़ काटने आए। चिड़िया जोर जोर से चहचहाने लगी। उसकी आवाज सुनकर गांव वाले इकट्ठा हो गए और बरगद को बचा लिया। बरगद की आंखों में मानो खुशी छलक पड़ी। उसने समझा, छोटी आवाज भी बड़ा बदलाव ला सकती है।